दुर्गे मैया की हिप हिप ऑल फॉरवर्ड। पैरों से लॉक होंगे सब लोग। लॉक योर फुट। फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड। चलाओ चलाओ चलाओ। ओ भाई चलाओ। अब चलाना सुना। भैया फॉरवर्ड करो फॉरवर्ड यार। भाई अंदर नहीं आ रहा। फॉरवर्ड करो फॉरवर्ड करो। बाहर बाहर बैठ के बस लड़ जाएगी। बाहर बैठ। चलो भैया हेलो। भाई चला इससे क्या होगा। चला चला चला। स्टॉप स्टॉप। भाई हेलो भैया। अंदर नहीं आ रहा भाई। ओ भाई मेरे forward forward forward. Okay, get down. Get back. Forward. Come on, don't Stop. हेलो भैया मुझे तो सामने सब गिर गए। देखो सामने वो कैसे मिल रहा है। वो देखो नीली वाली आप देखो कैसे सबको दिख रहा है। वो नीली उठा रहा है सबको। इसलिए गाइस जो आगे का टॉपिक है वो है कलर अबाउट बॉडी टॉपिक। इसमें क्या करते हैं इस तरीके से पैरों को लॉक करना है। पैरों को बाहर निकालना है। एक हाथ से रोप पकड़ना है। सिताने को रस्सी पकड़ के ऐसे लटकना है। रिलैक्स पानी में एक सबको करना है। अगर कुछ करना है एडवेंचर का मिस पता चलेगा इसी में क्या है। एडवेंचर मिस मत करना। अगर मेरे का नहीं चश्मा नहीं डाला अभी करना है। थोड़ी देर में तुरंत ना हो लगा। Stop! Over the gas! Stop! Forward, forward! आसमान की तरफ देखेंगे। रस्सी छोड़ के कूदना है। ठीक है रस्सी छोड़ के आसमान की तरफ जाओ। आप मत कूदना। बाकी लोग कूदो। हाँ जाओ। अरे जाओ यार पकड़ लो वहाँ। जाओ जाओ चलो कूदो फिर। होल्ड रहा कूदो। भैया कोई दिक्कत नहीं है। भैया लो भैया ये रस्सी लेके आगे जाओ। ये पकड़ो सुनो। ये पकड़ो तुम इधर जाओ। इसे किक करो इधर जाओ। रस्सी लेके जाओ। रस्सी है जाओ दूर जाओ। भैया दूर जाओ। मैं जाओ आप भी दूर जाओ। भैया रस्सी बहुत लंबी पीछे जाओ। कोई दिक्कत नहीं। जाओ भैया जाओ आप भी इसमें जाओ। भैया जाओ भैया आओ उधर आओ। सब आ जाओ रस्सी में। भैया इधर की तरफ स्विमिंग करो। इधर की तरफ स्विमिंग करो जाओ। अबे इतने सारे की रस्सी में कैसे आएंगे? भैया लंबी बहुत लंबी रस्सी है वो।
गंगाधरा शिव लटकना नहीं है इसमें, रस्सी में लगा, पानी में लटको, पानी में, रस्सी में नहीं। भैया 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 ये रागी पत्थर की तरफ इधर तरफ सुनी इधर जाना मार इधर जा करो करो लड़ी करो करो चलो चलो उधर जाओ ट्राई करो ट्राई करो हाथ तरफ हाथ तरफ लंबी रस्सी लेके चलते रहो घबराओ मत आगे आगे जाओ यार, आगे जाओ, आराम से रहो, आराम से। भैया मेरे साथ बोलेंगे सारे एक साथ जय करो वीर एंजॉय आगे आ जाओ थोड़ा भैया, आप लोग इधर आ जाओ भैया। किक करो यार, आराम स्विमिंग करते रहो भैया। रस्सी भी छोड़ के भी स्विमिंग कर सकते हो आसपास। नहीं यहाँ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है भैया। इधर आ जाओ, दूर चले जाओ, इधर आ जाओ। स्विमिंग करो, मेरी तरफ आ जाओ। आजा भैया, लंबी रस्सी दी थी, एक को पकड़ रखी है आपने दोस्तों। लंबी रस्सी तो उधर पकड़ के रखो। चलो लंबी वाली रस्सी पकड़ो, चलो आजा छोड़ दे मैं छोड़ दे, अपने पकड़ लेता हम छोड़ वो वाला भैया आगे जाओ भैया, आगे जाओ। भातरीन हेलो, ऐसे छोड़ दो आप। जय हो सूरज भगवान। कैसा लग रहा है दोस्तों? पानी मतलब जाके शोल्डर पकड़ो। हाँ ठीक है, कूदने के बाद हाथ ऐसे करने इधर के लिए, मैं पकड़ लूंगा। तो इधर को 1 2 3 जंप। शोल्डर करना है, सामने देखिए स्ट्रेट जंप करना है, सिंपल है। जंप तो करना है आपको। गुड नेम बताएंगे, गुड नेम भैया, गुड नेम। चले आइए, 1 जाके शोल्डर पकड़ो। चलो आगे चलो, ये पकड़ो, चलो ये पकड़ो जाके शोल्डर। हाँ 1 2 3 जंप। इधर भैया, कैमरा अभी रुक जाओ, कैमरा बताएंगे अपना लोकेश। ओके आइए सर, जाके शोल्डर पकड़ो। 1 2 3 जंप। हाथ चलाओ। गुड नेम संदीप। ओके सर, चलिए 1 2 3 जंप। इधर आ जाओ, नीचे देखोगे तो उतना डर लगेगा। वेरी गुड।